फ्रेंड्स, आप भी चाहते होंगे मेरी तरह वीडियो बनाना या फिर कुछ और प्रोजेक्ट बनाना। अगर आप चाहते हैं कि उसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह करते हैं या फिर वॉइस रिकॉर्ड करते हैं तो उसका कैसे यूज़ करते हैं, कोई एप्लीकेशंस आप प्ले स्टोर पे फाइंड करते हैं। पर अगर आपके पास वन प्लस का डिवाइस है तो आपको मैं बता दूं, इसके अंदर बहुत ही बढ़िया पहले ही वन प्लस आपको साउंड रिकॉर्डर प्रोवाइड कर रखा है एप्लीकेशंस, उसका यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इसके क्या क्या बेनिफिट है, क्या क्या आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। अगर इनमें कोई प्रॉब्लम आता है तो बहुत ही ईजी है, बस इसको प्रेस करके रखिए, ऐप इन्फो पे जाइए और यहाँ पे स्टोरेज पे क्लिक करके क्लियर स्टोरेज करके इसका क्लियर फाइल कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद ओपन कर दीजिए। कुछ आपको परमिशन मांगेगा, यहाँ से अलाउ कर दीजिए। अलाउ करने के बाद यहाँ से ये माइक का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक करना है आपको। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं आवर, मिनट, सेकेंड, ये सब आपको देखने को मिलता है। ठीक है, यहाँ पे आपको ये फ्लैग का ऑप्शन देखने को मिलता है, ये देख सकते हैं। ये रहा, इस पर कुछ भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस तरीके का दिख रहा है। तो जहाँ जहाँ आपने वो करा है वहाँ वहाँ फ्लैग लगा सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे सेकेंड स्टॉप हो गया। और यहाँ पे अगर पॉज करना चाहते हैं तो यहाँ से पॉज कर सकते हैं, और यहाँ से स्टार्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो यहाँ से इसको पॉज तो सीख लिया आपने। इसको इस पर स्टॉप करेंगे तो यहाँ पे रिकॉर्ड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप चाहते हैं इसको हटा करके कुछ खुद का कुछ प्रोजेक्ट का नाम देना चाहते हो, दे सकते हो। डिलीट पे क्लिक करेंगे तो डिलीट हो जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे तो सेव हो जाएगा। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रोजेक्ट का मैंने 2 प्रोजेक्ट बनाया है, दोनों मतलब दोनों वॉइस में। आप इसको वीडियो में ईजीली वॉइस ओवर कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। गाइस, ये काफ़ी अच्छा है, मैं इसका आवाज़ सुना देता हूँ तो आप देख सकते हैं काफ़ी कमाल का इसका रिकॉर्डर है, काफ़ी अच्छा है। तो गाइस, वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और कोई और सवाल हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय।